بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود بارك الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا اللہ تبارک وتعالی وحدہ لا شریک یہ پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا خاتم النبیین حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حقہ ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بحمد اللہ تعالی اللہ کریم کا بہت کرم ہے، بہت فضل ہے، بڑی رحمت ہے کہ جس نے ہمیں رمضان المبارک کی مقدس شب و روز عطا فرمائی اور اللہ کریم نے اپنے فضل کے ساتھ بحمد اللہ اس سال ہمیں فیضان قرآن و حدیث کورس میں مسلسل آٹھواں سال جو ہے وہ عطا فرمایا. یہ بڑا فضل ہے، بڑی مولا کریم کی رحمت ہے. اور بحمد اللہ تعالی اس سال 1440 ہجری کا جو رمضان المبارک ہے اس میں فیضان قرآن و حدیث کورس کا باقاعدہ طور پہ آج آخری خطاب ہے اور آخری لیکچر ہے.
کل انشاءاللہ تبارک وتعالیٰ ویسے اذکار وظائف اور بات چیت کے حوالے سے دن ہوگا. اس سال بھی الحمدللہ زیادہ تر جس موضوع پہ ہم نے معروضات پیش کی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, یعنی ازواج مطہرات امہات المومنین, ان کی شان اور عصمت کے حوالے سے ہم نے جو گزارشات پیش کی ہیں اللہ کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں ان کے فیوضات سے بہرا بر فرمائے. اور یہ اکرام میں سے حضرت ابو علی فارمدی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت ابو یوسف حمدانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ عبدالخالق وجدوانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, ان کا ہی ذکر ہو سکا اس سال میں. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کچھ آئندہ سال سے پہلے پہلے خطبات جمعۃ المبارک میں کچھ اولیاء کا ذکر ہو جائے. میں نے عرض کیا تھا کہ اس سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں یہ جو فرد ہیں حضرت خواجہ عبدالخالق وجدوانی رحمت اللہ تعالیٰ, یہ وہ عظیم افراد میں سے ہیں کہ جو ایک پورے سلسلے میں بھی ایک پہچان ہوتے ہیں, پورے سلسلے عالیہ میں بھی ایک اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں. اور انہی کی وجہ سے یہ سلسلے عالیہ حضرت سید بہاءالدین نقشبند رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کے آنے سے پہلے پہلے ان کی نسبت کی وجہ سے اس سلسلہ عالیہ کو سلسلہ خواجگانیہ کہا جاتا تھا, اور انہی سے منسوب اور اس سلسلہ عالیہ کی اس دور سے منسوب جو ہے وہ ختم خواجگان شریف بھی ہے جس کو ہم جو ہے وہ گیارہویں شریف پہ پڑھا کرتے ہیں. انہوں نے حضرت عبدالخالق غجدوانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مرید کے لیے, سالک کے لیے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے رستے پہ چلنے والے بندے کے لیے ساری تعلیمات ہیں جو اسلام کی ساری ٹیچنگز ہیں, اور جو بالخصوص وہ رستہ ہے کہ جس رستے سے سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے اندر جو افراد موجود ہیں وہ اللہ کریم کو راضی کر سکتے ہیں. ان ساری تعلیمات کو آپ نے 11 درجوں میں تقسیم فرمایا. کتنے درجوں میں؟ 11 درجوں میں ان کو تقسیم کیا ہے. یہ سمجھ لیجیے 11 ہیڈنگز آپ نے اس کے دیے, اور ان تعلیمات کا نچوڑ جو ہے وہ آپ نے ارشاد فرمایا. پھر ان 11 میں سے زیادہ 8 جو ہیں وہ اس میں زیادہ امپورٹنٹ ہے اور زیادہ اہم ہے اور زیادہ بکتی ہے. وہ جو 8 تعلیمات ہیں تصوف کے رستے پر چلنے والوں کے لیے اور بالخصوص سلسلہ عالیہ نقشبندیہ سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے, آج کی نشست میں میں ان تعلیمات میں تھوڑا تھوڑا جو ہے وہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. یہ پورا سلیبس ہے, پورا نصاب ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بعض اوقات میں آپ لوگوں کی توجہ مبذول کرواتا رہتا ہوں اس طرح کہ یہ جو طریقہ ہے ایک ہمارے ہاں کے لوگ جہاں جہاں بیعت ہو جاتے ہیں بیعت کا شرف حاصل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد سالانہ اجتماع جو آستانہ عالیہ مختلف پر ہوتے ہیں وہ تو زیادہ پورا شریف کی محافل ہوتی ہیں, پورا شریف کی محافل ہوتی ہیں, اور لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ سالانہ اس پہ پیران کل ہوا ہو تو وہاں پہ چلے جاؤ تو اتنے ہمارے لیے بھی کافی. اور وہ جو تعلیمات ہیں وہ جو ٹیچنگز ہیں ان کے اوپر لوگ بالعموم توجہ نہیں کرتے. یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے, نسبت کی اپنی برکت ہے اگر وہ بندہ صاحب نسبت ہے اس شرط کے ساتھ. اس میں تو کوئی شک نہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں, مگر جب تک ان کے دیے ہوئے رستے پر ہم چل نہیں پڑتے یا جب تک
उनकी दी हुई तालीमात पर हम अमल नहीं कर लेते, उस वक्त तक उस निस्बत का कमा हक्कु हु फैज बंदे को नसीब नहीं होता। निस्बत का फैज अमल के साथ है, निस्बत का फैज किस चीज के साथ है बोलिए, अमल के साथ। अकीदा हक हो और अमल उस मुर्शिद या उस जो रहनुमा है उसके दिए हुए तरीके के मुताबिक हो, ये दो चीजें इकट्ठी लाजम मंसूब। वो आठ मेन और अहम तालीमात जिनको हजरत ख्वाजा अब्दुल खालिक रिजवानी अलैहि रहमत ने बयान फरमाया, उनके कुछ हिस्से जो है वो मैं आज अर्ज करने की कोशिश करता हूँ। पहले उनके हेडिंग्स जो है वो मैं अर्ज करता हूँ, उससे अगर आप कुछ बात को समझें तो ठीक है, मैं उसकी थोड़ी थोड़ी फुरखलाइंग जो है वो भी मैं अर्ज करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली चीज जिसका आपने इरशाद फरमाया वो है होश दर दम। बोलिए सारे बात बोलिए बोलिए होश दर दम, ये पहली तालीम सिलसिला लक्षण दिया। दूसरी तालीम है नजर बर कदम। दूसरी तालीम क्या है? नजर बर कदम। तीसरी तालीम है सफर दर वतन। क्या तालीम है? सफर दर वतन। चौथी तालीम है खलबत दर अंजुमन, खलबत दर अंजुमन। पांचवी तालीम है याद कद। क्या तालीम है? याद कद। छठी तालीम है बास गश्त। छठी तालीम क्या है? बास गश्त। सातवीं तालीम है निगाह निगाहदाश्त। क्या तालीम है? निगाहदाश्त, निगेदाश्त। और आठवीं तालीम है यादाश्त। आठवीं तालीम क्या है? यादाश्त। अब इनकी थोड़ी थोड़ी फुरखलाइंग और वजाहत जो है मैं करता हूं ताकि आप बात को समझें। पहली तालीम है होश दर दम। क्या तालीम? बोलिए होश दर दम। होश दर दम का मफहूम क्या है? दम कहते हैं सांस को, दम किसे कहते हैं? सांस को। होश दर दम का मफहूम यह है कि जो साले के राह तरीकत है, जो किसी साहब निस्बत का बैत है, जो बंदा तसव्वुफ रूहानियत स्पिरिचुअलिटी इसके रास्ते के ऊपर चलना चाहता है, तो उसके लिए पहला सबक ये है कि होश दर दम उसका कोई एक सांस भी मालिक की याद के बगैर ना गुजरे। वो हर वक्त बाहोश रहे, उसका सांस बाहर निकले या अंदर की तरफ जाए, होश दर दम हर हर सांस के साथ, हर हर सांस के साथ उसके दिल में मालिक की याद मौजूद और बरकरार रहे। वो किसी भी लम्हे अपने मालिक को भूले ना, किसी भी लम्हे अपने मालिक को भूले ना। वो हर लम्हे मालिक कायनात हर सांस के साथ अपने मालिक को याद रखे, उसका कोई सांस गफलत में ना गुजरे, कोई सांस उसका गफलत में ना गुजरे। वो हमेशा होश में हो अपने सांस, उसकी जिंदगी का लम्हा लम्हा वक्त का एक एक हिस्सा, उसके जागते जितनी देर उसका होश कायम है, जितनी देर उसका सांस आ जा रहा है, उतना अरसा जो है होश दर दम उसका कोई सांस का एक लम्हा भी अपने मालिक की याद के बगैर ना गुजरे, और वो अपना कोई एक लम्हा जो है उसको
کو غفلت میں نہ گزارے اس کو غفلت میں بولیے اس کو غفلت میں نہ گزارے غافل نہ ہو جائے. اور سب سے بڑی غفلت, سب سے بڑی غفلت انسان کی آپ کو پتہ کون سی ہوتی ہے؟ سب سے بڑی غفلت اس کا گناہ کرنا. یعنی گناہ بندہ اس وقت کرتا ہے جب وہ اپنے مالک سے غافل ہوتا ہے, جب وہ اپنے مالک سے غافل ہوتا ہے, جب اس کی لو اپنے مالک کے ساتھ جو ہے وہ لگی ہوتی ہے اور اس کا رجوع اپنے مالک کی طرف ہمیشہ قائم رہتا ہے, اس وقت اس کا ہر سانس جو ہے وہ اپنے مالک کی یاد میں گزرتا ہے اور وہ اپنے مالک کی یاد میں سانس لیتا ہے اور وہ غافل نہیں رہتا. سو پہلا سبب جو وہ طریقت کا, تصوف کا, روحانیت کا یہ ہے کہ بندہ ہر سانس کے ساتھ مالک کو یاد رکھے, ہر سانس کے ساتھ مالک کو یاد رکھے. دوسرا سبق ہے نظر پر قدم. دوسرا سبق کیا ہے؟ نظر پر قدم. نظر پر قدم کا مفہوم یہ ہے کہ اس کی نظر جو ہے وہ کبھی بھی کسی ایسی چیز کے اوپر نہ پڑے کہ جس کے اوپر نظر ڈالنی اس کا مالک پسند نہیں کرتا. اس کو قدم کے ساتھ تشبیہ دی گئی کہ جب بندہ گلی میں بازار میں چلتا ہے تو وہ دائیں بائیں دیکھ سکتا ہے, اس کو پوری صلاحیت ہوتی, وہ آگے دیکھے, پیچھے دیکھے, دائیں دیکھے, بائیں دیکھے. اس کو یہ تلقین کی گئی ہے کہ اے تصوف کے راہی, اے سالک کے راہ طریقت, اے اللہ کے رستے کی طرف چلنے والے, تمہارے لیے سبق یہ ہے کہ جب گلی میں چلو تو دائیں بائیں دیکھنے کی بجائے نظر اپنے قدم کے اوپر رکھو. نظر کہاں رکھو؟ اپنے قدم کے اوپر رکھو. نظر بر قدم یہ طریقت کا بہت بڑا سبق ہے. مفہوم یہ ہے کہ نظر کسی ایسی جگہ پہ نہ پڑے کہ جس چیز کو, جس جگہ کو, جس بندے کو دیکھنا دین کے اندر جائز اور روا نہیں ہے بندے کا. اور اب اس کا تعلق اس دور کے ساتھ جو میں امپلیمنٹ اس کو کر رہا ہوں, اس دور کے ساتھ اس کا تعلق جو ہے یہ خالی گلی میں چلنے کے ساتھ نہیں. جتنا سوشل یا الیکٹرانک میڈیا آپ یوز کرتے ہیں یا پرنٹ میڈیا آپ یوز کرتے ہیں, کسی ایسے فرد پر نظر نہ پڑے, اس کی کسی ایسی حالت پر نظر نہ پڑے کہ جو حالت اس کی دیکھنا یا اس فرد کو اس حالت میں دیکھنا جو ہے وہ بندے کے لیے جائز نہ ہو. یہ چیز ہمیشہ ذہن میں بٹھائیے اور اس کو ذہن میں رکھیے کہ نظر کا دل کے ساتھ ایسے ہی تعلق ہے, ایسے ہی تعلق ہے جس کا قریب ترین دو چیزوں کا تعلق ہوتا ہے آپس میں. جس شخص کی نظر جتنی پاکیزہ ہے اس کا قلب اتنا پاکیزہ ہے. یہ کلیہ ہے. آپ قلب کو بیدار کرنا چاہتے ہیں, قلب کو زندہ کرنا چاہتے ہیں, تو قلب, جس طرح میں کل کہہ رہا تھا, قلب کو چھو منتر سے زندہ ہونے والی چیز کوئی نہیں ہے. اے لکھ رہے میری باتیں آپ, یہ چھو منتر جو ہے نا, یہ سلسلہ ہی کچھ اور ہے. یہ سلسلہ یہ نقشبندی تو بیٹھ پر چھو منتر والا نہیں ہے, یہ امر والا ہے. یہ کون سا سلسلہ ہے؟ یہ امر والا. یہ جو چھو منتر کے ساتھ لوگ قلب جاری کرتے پھرتے ہیں نا, اور تماشے لگے ہوئے مراکز میں اور مساجد میں اور جامعات میں, قلب ایسے نہیں جاری. تو میں آپ کو سمپل نسخہ دے دیتا ہوں. آپ آج کل سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو آج کل جس طرح قلب جاری ہوتے ہیں, وہ ایک بندہ دوسرے کو ہاتھ لگا تو وہ تڑپتا تڑپتا وہ ذکر مانا جا پہ ہی. یہ اللہ کے گھر یا تماشے لگے ہوئے اللہ کے گھر, یہ کون سے قلب جاری ہو رہے؟ اور بندہ جو اس تڑپنے پھڑکنے سے پہلے ہوتا ہے, دو گھنٹے بعد دیکھو پھر ویسے کا ویسے ہی ہوتا ہے. بھائی جس کا قلب جاری ہو خدا کی قسم اس کو تڑپنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. جو جاری فرماتا ہے وہ قلب کو استقامت بھی دیتا ہے, اس کو تڑپنے بھڑکنے کی کیا ضرورت, اس کو یہ بھی سنگیاں لگانے کی کیا ضرورت. دل زندہ کرنا ہے کسی نے, اپنا قلب بیدار کرنا ہے, قلب جاری کرنا ہے. ساری چیزوں کا نسخہ ایک ہے, نسخہ یہ ہے نظر کو پاکیزہ کرنا. نظر جتنی پاکیزہ ہے
उतना बंदे का कल्ब रोशन और बेदार है। आजाए जिस्मानिया में मैं अर्ज करता रहता हूँ हमेशा आपको, ये देखिए इंसान की पांच उंगलियां, ये पांच उंगलियां आप समझिए ये पांच नहरें हैं, ठीक है। नहर के आगे एक बहुत बड़ा हौज है, बहुत बड़ा तालाब है, बहुत बड़ी एक जो है वो जगह जहां पे पानी जमा हो रहा है, इन पांच से पानी जा रहा है, आगे एक हौज है, वो जो हौज है ना हौज, उस हौज का नाम कल्ब है। उस हौज का क्या नाम है? कल्ब है। उसका नाम दिल है, उसका नाम रूहानियत है। अब इन पांच नहर से अगर पानी साफ अंदर जा रहा है तो वो हौज साफ सुथरा है, अगर इन नहरों से पानी साफ अंदर नहीं है, वो पानी ही गंदा जो अंदर जा रहा है, तो उस हौज का पानी साफ रह सकता है? बोलिए, ये पांच नहरें आप फर्ज कर लीजिए, जो इंसान के हवासे खमसा है, ये पांच नहरें हैं। ये क्या है? पांच नहरें हैं। ये हवासे खमसा जो इंसान को अल्लाह ताला ने पांच हिस्से फाइव सेंसेस जो अता फरमाई, देखने की कुव्वत है, बोलने की कुव्वत है, सुनने की कुव्वत है, चखने की कुव्वत है, मस और टच करने की कुव्वत है। ये नुस्खा कीमिया है जो मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, ये गोल्डन, ये गोल्ड और डायमंड के लफ्जों के साथ लिखे जाने वाला ये नुस्खा जो मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, जिस मुरीद ने, जिस सालिक ने इसको पल्ले बांध दिया, वो इसको जहन में रख ले कि जिसके हवासे खमसा, जिसकी आंख जितनी पाकीजा है, जिसका जुबान जितनी पाकीजा है, जिसका कान जितना पाकीजा है, जिसके हाथ पांव सर से लेकर पांव के नाखून तक जितना पाकीजा है, जिसकी जुबान जितनी पाकीजा है, फाइव सेंसेस आवाज़ खमसा ये जितने पाकीजा हैं, कल्ब उतना ही रोशन बेदार और चमक रहा है, क्योंकि कल्ब इन चीजों से मैला होता है और इन्हीं से चमकता है। इसलिए ये बुनियादी तालीम है सबसे आलिया नक्शबंदिया की, नजर बर कदम, नजर बर कदम, कि नजर जो है इंसान निकाहे नीची करके तो गली में चले, मुराद ये है कि किसी भी ऐसी जगह पे उसकी नजर ना टिके कि जो उसके लिए देखना जायज और दुरुस्त नहीं है। ये सिलसिला आलिया की बुनियादी तालीमात में से, क्योंकि जैसी नजर पाकीजा होगी वैसा ही दिल भी पाकीजा रहेगा, और ऐसे ही दीगर हवासे खमसा है इंसान के। हमारा तो मामला ही उल्ट हो गया है, जुबान से झूठ भी बोलने, गीबत भी कर लेनी, गाली गलौज भी कर लेना, और उसी जुबान से कुरान भी पढ़ा तो नफा कैसे मिलेगा? इतना तो मुझे भी इदराक होना चाहिए भाई, इस जुबान से मैंने दुरूद पाक पढ़ना है, इस जुबान से झूठ तो ना बोलूं, जिस जुबान से मैंने दुरूद पाक पढ़ने, जुबान से किसी की गीबत तो ना करूं, किसी का गिला तो ना करूं। जितनी जुबान इन चीजों से रोकेंगे, आप 10,000 मरतबा दुरूद पाक छोड़िए, दिन में 500 मरतबा पढ़ दीजिए, अल्लाह के 10,000 से ज्यादा कल्ब को रोशन फरमा देगा। जुबान को भी तो एहतियात कीजिए। इसका दूसरा एक रूहानी मफहूम यह नजर बरकत, इसका रूहानी मफहूम यह है कि नजर जहां तक जाती है, एक खास बात है, पता नहीं आप समझें या ना, लेकिन तवज्जो रखेंगे तो इंशाल्लाह समझ ही पाएंगे। नजर पर कदम का गर्म मफहूम यह है कि नजर, इससे मुराद रूहानी नजर है, नजर जहां तक जाए, कदम, कदम से मुराद उसका अमल, कदम से क्या मुराद है? बोलिए, कदम से क्या मुराद? अमल। नजर जहां तक जाए, कदम उसका साथ दे, नजर जहां तक जाए, कदम उसका साथ दे। यानी बाज़ औक़ात ऐसा होता है जो सफर तरीकत के ऊपर बंदा चल रहा होता है, सफर तसव्वुफ के ऊपर चल रहा होता है, बाज़ औक़ात उसकी नजर बड़ी दूर तक चली जाती है। मसलन इसकी आप मिसाल और एग्जाम्पल ले लें कि बाज़ औक़ात अल्लाह ताला बंदे के ऊपर करम नवाजी फरमाता है, तो इस रस्ते के जो मुसाफिर हैं, अल्लाह करीम उन्हें नेक ख्वाब दिखाता है। ऐसा होता है कि नहीं होता? अल्लाह करीम उन्हें नेक ख्वाब दिखाता है, वो नेक ख्वाब उसकी रूहानी जिंदगी की सफर का एक इंडिकेट होता है, उसका एक इशारा होता है, ठीक है। बाज़ औक़ात बंदे को ख्वाब में बड़े बड़े नेक और मुबारक ख्वाब आते हैं। आपने कभी अंदाजा किया है, जब नेक और मुबारक ख्वाब आते हैं तो फिर बाज़ औक़ात कई कई महीने या बाज़ों के बाज़ औक़ात कई कई साल दरमियान में गैप पड़ जाता है, ऐसा भी होता है। यानी नेक ख्वाबों का एक सिलसिला होता है पूरा, मतलब एक पूरा निजाम और सिस्टम है रूहानी नेक ख्वाबों का। बाज़ ऐसा होता है कि नेक ख्वाब तसलसल के साथ आते हैं,
بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ تسلسل کے ساتھ آتے آتے رک جاتے ہیں, اور بعض اوقات کئی کئی مہینے پھر بندے کو کوئی نیک خواب آتا نہیں ہے. اس کی ایک ریزن اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ نظر روحانی جہاں تک جا رہی ہے قدم, عمل اس کا ساتھ نہیں دے رہا. قدرت اس بندے کو آگے لے جانا چاہتی ہے, قدرت اس کو روحانیت اس کے رستے جو وہ آسان کرنا چاہتی ہے, اس لیے تو اس کو نیک خواب دکھائے جاتے ہیں. قدرت اس کو اس کے موجودہ روحانی مقام سے بہت اگلا روحانی مقام دینا چاہتی ہے, لیکن وہ جب خواب میں کوئی منظر دیکھ لیتا ہے پھر اس کی وہ آگے اس میں فردر جو ہے وہ ترقی نہیں کرتا, مزید آگے نہیں چلتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ نظر بر قدم, جہاں تک نظر جاتی ہے قدم وہاں تک اس کا ساتھ نہیں دیتا, یعنی اس کا اپنا عمل کمزور ہو جاتا ہے. اس کا مفہوم یہ ہے, اس بشارت دیکھنے والے کا بھی اپنا عمل جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے. جب عمل کمزور ہو جاتا ہے پھر وہ نظر کا ساتھ نہیں دے پاتا, تو بشارات جو ہے ان کا سلسلہ کم ہو جاتا ہے. یہ بڑی روحانی گزارش ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں کر دی, سمجھنا آپ کا کام. پہلا سبق ہے ہوش در دم, دوسرا سبق ہے نظر بر قدم, تیسرا سبق ہے سفر در وطن. تیسرا سبق کیا ہے؟ سفر, اور یہ سفر در وطن. وطن سے مراد کیا ہے؟ کہ وطن میں سفر کرنا. وطن سے مراد انسان کی اندر کی کائنات ہے. وطن سے مراد کیا؟ انسان کی اندر کی کائنات. سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں اور دیگر سلاسل میں ایک فرق ہے, اور یہ بڑا اہم فرق ہے. جو انسان کی اندر کی کائنات ہے اس کو کہتے ہیں یہ انسان کی انفسی کائنات ہے. لفظ بولی کون سی کائنات ہے؟ انفسی کائنات, یعنی اس کے اندر کی کائنات. جو اس کے باہر کی کائنات ہے اس کو کہتے ہیں یہ آفاقی کائنات ہے. یہ کون سی کائنات ہے؟ آفاقی کائنات. آفاق اور انفس, کائنات اور انسان کا اپنا من, ان سب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیاں ہر طرف بکھری ہوئی, اللہ تعالیٰ کی معرفت ہر طرف بکھری ہوئی ہے. وہ بندہ آفاق سے یعنی اپنے سے باہر سے بھی حاصل کر سکتا ہے, اور اپنے اندر یعنی انفس یہاں سے بھی بندہ جو اس کو حاصل کر سکتا ہے. ٹھیک. اب سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں اور دیگر سلاسل میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ دیگر سلاسل طریق جو ہم سارے الحمدللہ برحق ہیں, ہر ایک کا طریقہ درست ہے, مگر فرق یہ ہے کہ وہ انسان کو یہ جو معرفت رب ہے, جس کی روحانی کائنات کا سفر ہے, اس کو شروع کرتے ہیں آفاق سے. مشکل ہے تو توجہ کریں گے تو آسان ہوگا. آفاق یعنی باہر کی کائنات. آفاق کیا ہے؟ باہر کی کائنات. دیگر سلاسل طریقت کا سبق شروع کرتے ہیں آفاق سے, باہر کی کائنات سے, اور اس کو وہاں سے لے کے آتے ہیں نفس کی طرف. وہاں سے لے کے کہاں آتے ہیں؟ نفس کی طرف لے کر آتے ہیں, انفس کی طرف, بندے کے اندر کی طرف لے کر آتے ہیں. اور جب وہ باہر سے سفر کروا کے مرید کو, طالب کو, سالک کو اندر انفس میں لے آتے ہیں, تو وہ ان کا ٹاپ اور معراج ہے. وہ ان کا ٹاپ اور معراج, ان کی جو ہے وہ ٹاپ جو ہے روحانیت کا ان کا وہ ہے. سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے فیوزات جو ہیں وہ آفاق سے نہیں شروع ہوتے. دیگر سلاسل کا جہاں پہ ٹاپ ہے یہ شروع ہی انفس سے ہوتے ہیں. یہ بہت بڑا فرق ہے, کبھی کسی اولیاء سے پوچھیں. وہ جو باہر سے, باہر کی کائنات سے لے کے اس کو اندر کی طرف لے کر آتے ہیں, جہاں پہ ان کا عروج ہوتا ہے وہاں سے سلسلہ عالیہ نقشبندیہ جو اس کا آغاز ہوتا ہے. چونکہ یہ انفس, یہ اندر کی کائنات کی دعوت فکر دے کے پھر لوگوں کو باہر کی طرف لے کے جاتا ہے, یہ پہلے اندر کو مکمل کرنا چاہتا ہے. اس کو کہتے ہیں سفر در وطن. اس کو تصوف کی اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ سفر در وطن, یعنی روحانیت کا سفر بجائے باہر سے, لوگوں سے, آفاق سے شروع کرنا, اس کو اپنے من سے شروع کرنا. جس کو حضرت اقبال نے بھی کہا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی.
अपने आप से उस सफर का आगाज कर लेना, अपने मन में अपनी खामियां देखना, अपनी कमजोरियां देखना, बजाय मखलूक के ऐब देखते रहना हर वक्त। ये जो हमारा रुझान बन गया सोशल मीडिया को कोई जितना ज्यादा इस्तेमाल करता है वो शाम को ये कहता है वो उठता है, लोगों का कोई हाल नहीं रहा भाई, लोगों को एक तरफ रखो। जिस आईने में आपने लोगों को देखा है वो आईना जरा अपने सामने भी तो रखो ना, अपना हाल क्या है। जो लोगों के ऊपर लानतान हम सुबह शाम किए जा रहे हैं, लोग ऐसे हो गए, लोग ऐसे हो गए, लोग ऐसे हो गए, फना यूं कर रही है, फना यूं कर रहे, फना ये हो गया, फना, उस आईने को जरा एक लम्हे के लिए अपने आगे रखे, अपनी तस्वीर भी तो बंदा उसके अंदर देखे। ये अनफुस है। तरीकत की तालीमात और बिलखसूस सिलसिलानिया नक्शबंदिया की तालीमात गैरों से शुरू नहीं होंगी, आफाक से शुरू नहीं होंगी, जब भी शुरू होंगी अनफुस अपने मन से शुरू करना ही सही। अपने आप को पहले देखना है कि लोगों को छोड़ दो सारे कायनात को, कहीं मैं तो कोई गलत नहीं कर रहा जिससे मेरा मालिक मुझसे नाराज हो रहा हूं। ये शुरू अपने आप से करनी है, सफर दर बतन है। अपनी इस्लाह का सामान खुद करना, अपने ऐब को खुद देखना, अपनी गलती को खुद जज कर लेना। और ये बोलने को आसान है, बखुदा दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से ये काम है कि बंदा अपनी गलती को खुद जज कर ले, अपने ऐब को खुद तलाश कर ले, अपनी कमजोरी और गुनाह को खुद समझे कि ये मैंने मालिक की नाफरमानी की है। और अब मैं इससे बाज आ जाऊं, ये सफर दर बदन है, अपने अंदर सफर करना, अनफुस में इसका सफर करना। जैसे आपके द्वारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, जुने इरशाद फरमाया, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि व मुहाजिरु मन हजरा मा नहल्लाहु अन्हु। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान वो है कि जिसकी जुबान सुभान अल्लाह और जिसके हाथ, फरमाया मैं मुसलमान वो है कि जिसकी जुबान और जिसके हाथ से दीगर मुसलमान महफूज रहे। अगर हमारी जुबान से मुसलमान भाइयों को, मुसलमान बहनों को तकलीफ पहुंचती है तो फिर हम उस स्टैंडर्ड के मायार के मुसलमान नहीं अभी बने। अगर हम अपनी जुबान से साथियों को, करीब बैठने वालों को तकलीफ पहुंचाने वाले लोग हैं, अपने रिश्तेदारों को तकलीफ पहुंचाने वाले लोग हैं, उनकी बुराइयां करने वाले लोग हैं, तो हुजूर क्या फरमा रहे कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। आगे क्या फरमाया, फरमाया बल मुहाजिर, और फरमाया हिजरत करने वाला वो है, हुजूर कौन सा, फरमाया मन हजरा मा नहल्लाहु अन्हु, फरमाया हिजरत करने वाला असल मुहाजिर वो है जिसने उन चीजों को छोड़ दिया, उन चीजों से हिजरत की जिसको अल्लाह ने उसके लिए मना फरमा दिया। ये सफर दर बदन है जिसको औलिया ने यूं फरमाया, हुजूर ने उसको यूं इरशाद फरमाया। सफर दर बदन ये है कि बंदा अपने मन में देखे कि मैंने गलती कौन कौन सी कर रखी है, कौन कौन सी पहले कर चुका हूं, कौन सी अब भी मेरी तबीयत के अंदर मौजूद है। गलतियां तीन किस्म की हैं, कितनी किस्म की हैं, तीन किस्म की, बल्कि एक को आप छोड़ दें तो मेन गलतियों की किस्में दो बनती हैं। एक वो गलती और गुनाह है जो बंदा माजी में करता है या कर चुका होता है, एक बुराई की वो किस्म है जो तबीयत के अंदर स्टिल मौजूद होती है, जिसको कुरान मजीद ने अल्लाह करीम ने बस उनके दुआ इरशाद फरमाया ना, फरमाया अल्लाह करीम की बारगाह से दुआ मांगो, रब्बाना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबाना, ऐ हमारे रब हमारे गुनाहों को माफ फरमा, यानी जो हम पहले बुरे काम कर चुके हैं उन्हें माफ फरमा, वकफ़िर अन्ना सय्यातिना और हमसे बुराइयों को दूर फरमा, ये जो अभी भी हमारे अंदर मौजूद है उनके लिए भी बंदे को हमेशा दुआ करते रहना चाहिए। उनकी पहचान पैदा करना और उनको छोड़ देना ये सफर दर वतन है। ये क्या है, ये सफर दर वतन है कि बंदा उन बुराइयों को जो उसके मन में अब भी मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं कि मुहाजिर वो है, हिजरत करने वाला असल में वो है कि अल मुहाजिर मन हाजरा मा नहल्लाहु अन्हु, कि जिसने उन चीजों से सफर कर लिया, जिसने उन चीजों को छोड़ दिया जिसको अल्लाह ने उनके लिए मना फरमा दिया।
से अल्लाह की रजा की खातिर झूठ छोड़ दिया, गीबत छोड़ दी, बोहतान तराशी छोड़ दी, शराबें छोड़ दी, जुए छोड़ दिए, बदकारियां छोड़ दी, चोरियां छोड़ दी, डाके छोड़ दिए, ये सारी चीजें जो अल्लाह ने हराम की हैं, कत्ल आम छोड़ दिया, ये जो सारी चीजें अल्लाह ने हराम की हैं इनको छोड़ देना, ये सफर दर बतन है। अपने ही मन में सफर करते रहे, अपने ही मन में सफर करते रहे, और अल्लाह करीम अगर फजल फरमाए तो सफर की भी बंदे को इतिला बजरिया ख्वाब होती रहती, बजरिया ख्वाब जो है वो होती रहती कि बंदा अपनी सफर में कहां पहुंचा है। मैंने बड़ी तफसील से एक दफा नफूस के हवाले वो जिक्र किए थे, अगर किसी को दिलचस्पी हो तो वहां से सुन सकता है। अगली तालीम है जो खास वो है खलबत दर अंजुमन। क्या बोलिए? खलबत दर अंजुमन। खलबत दर अंजुमन क्या है? अल्लाह अकबर। खलबत दर अंजुमन ये है कि बंदा महफिल में बैठा हो, कहां बैठा हो? महफिल में बैठा हो, लोगों के साथ सोहबत कर रहा हो, इज्तिमा में बैठा हो, गैदरिंग में बैठा हो, वो घर की गैदरिंग हो या घर से बाहर की गैदरिंग हो। खलबत दर अंजुमन का मफहूम ये है कि बंदा बैठा तो लोगों में हो पर लोगों में बैठे हुए भी उसका दिल अपने रब की तरफ मुतवज्जे है। ये बड़ी मंजर है और बड़ी कहनी चाहिए पसंदीदा मंजर है और बड़ी लज्जत वाली मंजर है, बड़ी कशिश वाली मंजर है कि बंदा बैठा तो लोगों में हो, खलबत दर अंजुमन है, बैठा लोगों में हो, बस लोगों में बैठा हो और लोगों में ना भी बैठा हो। सुभान अल्लाह, ये दोनों शान उसको हासिल हो, बैठा भी हो और ना भी बैठा हो, बैठा हो और ना भी बैठा हो, वो जाहिर लोगों के इज्तिमा में बैठो, हजारों सैकड़ों उसके पास बैठे हो। भाई खलबत दर अंजुमन ये है कि बैठा तो लोगों में हो, जिसम उसका लोगों के साथ बैठा हो, रूह उसकी मालिक के साथ मुतवज्जे रहे, उधर से उसकी रूह का रबत ना टूटने पाए, उधर से उसकी रूह की याद ना टूटने पाए, उधर से मालक के साथ उसका कुर्ब ना खत्म हो जाए, मालक के साथ उसका जो तलक जुड़ा हुआ है वो कभी ना टूट जाए, वो जिस हाल में भी रहे, वो तन्हाई में रहे वो तो अलग बात होगी, वो अंजुमन में रहे, महफिल में रहे, गैदरिंग में रहे, इज्तिमा में रहे, उसके पास लोग आते रहे या वो लोगों के पास जाता रहे, मगर उसका कल्ब जो है वो हर वक्त अपने मालक के साथ मुतालिक रहे, अपने मालक की याद उसके कल्ब से कभी भी छूटने ना पाए। खलबत दर अंजुमन ये है जिसको हमारे पंजाबी में भी एक जुमला बोलते हैं, हथ कार वाल ते दिल यार वाल। कार का मतलब गाड़ी नहीं है, कार का मतलब है काम काज। हथ कार वाल वो लंगरशिप बनाता रहे या खिलाता रहे, सफाई करता रहे या करवाता रहे, खिताब करता रहे या सुनता रहे, वो जो कुछ भी करता रहे, वो बाजार ही क्यों ना चला जाए, वो किसी सालगिरह पे क्यों ना चला जाए, वो किसी शादी पे क्यों ना चला जाए, किसी जनाजे पे क्यों ना चला जाए, वो जिस तरह की भी गैदरिंग के अंदर मौजूद हो, उसका दिल इतना कवी हो चुका हो, इतना मजबूत हो चुका हो, मालिक के साथ इतना लग गया हो कि खलबत दर अंजुमन बाखुदा वो लाखों में भी क्यों ना बैठा हो मगर उसका दिल हर वक्त अपने मालिक के साथ जुड़ा रहता है। ये खलबत दर अंजुमन है कि उसका कल्ब जो है अपने मालिक से गाफिल ना होने पाए, वो जितने भी लोगों में बैठे उसकी कल्बी कैफियात उसके मालिक के साथ जो है वो जुड़ी रहे, वो यूं ही हो कि जैसे लोगों में बैठा भी कल्ब उसका यूं हो जैसे बंदा तन्हा बैठा हो, लोगों में बैठे हुए भी कल्ब की कैफियत क्या हो, गोया बंदा तन्हाई में बैठा मालिक को याद कर रहा, और ये कैफियत नसीब हो जाती हैं जब बंदा जो है वो इनको जो है इन तालीमात के ऊपर अमल की कोशिश करता है, इनमें कोई भी चीज नामुमकिन और इम्पॉसिबल नहीं होती, बंदा जब उन कैफियात को हासिल कर लेता है। और ये जो ना खलबत दर अंजुमन है इसकी भी मिसाल है वो उससे समझ लीजिए जो जिसे मैंने पहले अर्ज किया ना अनफुस और आफाक के कायनात का। खलबत दर अंजुमन जो है ये नतीजा है, अगली बात और बड़ी खास बात,
یہ نتیجہ ہے چلہ کشی کا، یہ نتیجہ کس چیز کا ہے؟ یہ چلہ کشی کا نتیجہ یہ ہے. دیگر سلاسل طریقت جو ہے بعض میں چلہ کشی کا بڑا رجحان ہے اور وہ درست ہیں، ہم اس کو نکتے نہیں کر رہے، بہت درست ہیں، مگر ہمارے ہاں سلسلہ نقشبندیہ میں چلہ کشی کا رجحان نہیں ہے اتنا زیادہ. ان دیگر سلاسل طریقت کی تعلیمات کو آپ پڑھیں یا دیکھیں تو وہ اپنے جو ان کے طالبین ہوتے ہیں، محبت کرنے والے محبین ہوتے ہیں، مریدین ہوتے ہیں، ان کے ساتھ چلنے والے ہوتے ہیں، ان کو بڑے بڑے چلے کرواتے ہیں. آپ نے پڑھا سنا ہوگا، یقین سنے نا پہلے، کہ فلاں نے اتنے چلے کیے، فلاں نے اتنے چلے کیے. وہ ایک دور بھی تھا، مگر اب بھی جو ہے وہ چلہ کشی جو ہے وہ بزرگ جو ہے وہ کرواتے ہیں، وہ درست ہے جو میں بات عرض کر رہا ہوں. ایک شخص نے چلہ، آپ سمجھتے ہیں، پہلے میں تو پوچھنا میں سے تھا، چلہ کسے کہتے ہیں؟ 40 دن اللہ کی رضا کے لیے ایک جگہ پہ الگ ہو کے بیٹھ جائے. کتنے دن؟ 40 دن سے یہ چلہ کشی ہے. پرابلم یہ ہمیں اپنی سپروک آتی نہیں، دنیا جانتے سارے کام سا سیکھ لینا. چلہ کشی کا مطلب ہے 40 دن اللہ کی رضا کے لیے کسی ایک جگہ پہ بیٹھ جانا. آئندہ یاد رہے گا آپ کو. اور یہ سنت چلی حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے. کہاں سے چلی؟ سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کریم نے تورات عطا فرمانے سے پہلے پورا چلہ کروایا، 40 دن ان کو رب تنہائی میں بٹھایا. اچھا، چلہ کشی جو ہے یہ دیگر سلاسل طریقت میں بہت زیادہ ہے، ایفر ہل تھل سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے. چلہ کشی کا جو نتیجہ ہے وہ نتیجہ میں آپ کو عرض کرنے لگا. کوئی بندہ اگر چلہ میں کسی جگہ پہ جو ہے وہ چلا جاتا ہے، 40 دن تنہائی میں بیٹھتا ہے، اور بار بار کچھ لوگ جو ہے وہ چلہ کرتے ہیں، ان کو نتیجہ میں جو ہے وہ ان کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، چلہ کا نتیجہ کیا ہونا چاہیے؟ چلہ کشی کا نتیجہ ریزلٹ جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے؟ چلہ کشی کامیاب تب ہے، یعنی ایک شخص 40 دن بیٹھا اللہ کی رضا کے لیے کہیں ذکر و فکر میں لگا رہا، اگر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس کو خلوت در انجمن حاصل ہو گئی. کیا اسے حاصل گیا؟ خلوت در انجمن، اس کا دل مالک کے ساتھ لگ گیا، باقی وہ جتنے بھی معاملات دنیا کا آپ نے کر رہا ہے وہ کرتا بھی رہے. چلہ کشی کا نتیجہ خلوت در انجمن ہے. نتیجہ کیا ہے؟ خلوت در انجمن ہے. یہ باقی سلاسل طریقے جو ان کا طریقہ یہ، پہلے چلہ کشی کروائیں گے اور مسلسل کروائیں گے اور کئی کئی چلے کروائیں گے، تو اس کے بعد جا کے بندے کو وہ منزل نصیب ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں کہ خلوت در انجمن، کہ بندہ ہزاروں سینکڑوں درجنوں میں بھی بیٹھا رہے تو دل اس کا اپنے مالک کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے. سلسلہ یا نقشبندیہ اس لیے قرب الہی کا اور قرب حق کا سب سے مختصر ترین رستہ ہے کہ اس میں چلہ کشی کے اوپر اتنا زور نہیں ہے، مگر جب مرید جو ہے وہ مسلسل اپنے شیخ کی صحبت کرتا ہے، وہ مسلسل اپنے شیخ کی صحبت میں آتا ہے، وہ مسلسل اپنے شیخ طریقت کی بارگاہ میں حاضری دیتا ہے، وہ کوئی چلہ کرے یا نہ کرے اس کو اور کسی منزل کی ضرورت اور حاجت نہیں رہ جاتی. جتنا زیادہ شیخ طریقت کی صحبت میں آتا ہے اللہ کریم اس کے دل کو خلوت در انجمن کا فیض عطا فرما دیتا ہے. صحبت شیخ اس میں بڑی لازم ہے. یوٹیوب بھی سننے کے لیے ایک ذریعہ ہے، لائیو سینڈنگ بھی ایک ذریعہ ہے، مگر یاد رکھ لو جو آ کے مل کے بیٹھ کے صحبت شیخ میں بیٹھنا ہے اس کا کوئی بھی چیز متبادل نہیں ہے. اس سے آہستہ آہستہ خلوت در انجمن کی جو منزل ہے وہ نصیب ہو جاتی ہے. لمبے چوڑے چلے بندے کو کرنے نہیں پڑتے، دل جو ہے وہ مالک کے ساتھ یوں لگ جاتا ہے، یوں لگ جاتا ہے کہ گویا کبھی بیگانہ تھا ہی نہیں. دل ایسا مالک کے ساتھ جو ہے وہ لگ جاتا ہے کہ گویا کبھی کوئی اجنبیت تھی ہی نہیں. ہاتھ کار والے دل یار، یہ خلوت در انجمن ہے. اگلا طریقت کا سبق ہے یاد کرد. کیا سبق ہے بولیے؟ یاد کرد.
याद कद का मफहूम है कि किसी भी मुरीद को, किसी भी तालिब को, किसी भी सालिक को जो भी सबक उसके शेख तरीकत से मिला हुआ है, जो भी सबक उसको अपने शेख तरीकत से मिला हुआ है, जो सबक उसको मिला है अपने मुर्शिद से, अपने शेख तरीकत से, उस सबक को हमेशा जुबान से पढ़ता है, ये याद करता है, उस सबक को हमेशा अपनी जुबान से पढ़ता है। जितना वजीफा अता होता है उसको उतना ही पढ़े। शुरू में बाज का तकल्लुफ के साथ यानी मेहनत के साथ इसे पढ़ना पड़ता है, आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह की फजल फरमाता है तो बंदा बगैर मेहनत के जुबान उसके ऊपर जारी हो जाती है। जितना जिक्र मिला हो, कलमा तैयबा का बिर्द मिला हो, दुरूद पाक का मिला हो, इस्तगफार का मिला हो, जो भी जिक्र उसको अपने अपने शेख तरीकत की तरफ से मिल जाए, उस जिक्र को जुबान से करते रहना और उतना ही करना जितना उसको कहा गया है, ये याद कर्द है। ये क्या है? याद कर्द है कि जुबान को भी हिलाना, उसमें याद करना, उसको बार बार रिपीट करना, उसको बार बार पढ़ना और उस सबक को इस तरह पढ़ना, इस तरह पढ़ना और इतने तसलसल के साथ पढ़ना कि वो पढ़ने वाला बंदा मर्तबाए हुजूरी में चला जाता है। पढ़ने वाला बंदा मर्तबाए हुजूरी में चला जाता है। तो सबक की सारी तालीमात जो हैं वो उनका एक क्लाइमेक्स है, एक उनका उरूज का नुक्ता है, ये बात आप समझ लीजिए। और वो मर्तबा जो है वो मर्तबा एहसान है। वो मर्तबा क्या है? वो मर्तबा एहसान। जितने भी तरीके हैं, दाएं से चलें, बाएं से चलें, थोड़ा पढ़ें, ज्यादा पढ़ें, वो सारी पढ़ाइयों का मकसद है मर्तबा एहसान तक पहुंचना। मर्तबा एहसान क्या है? हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मर्तबा एहसान ये है एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत यूं करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, उसका दीदार कर रहे हो। अगर ऐसा ना कर सको तो फरमाया कम से कम इतना तो ख्याल करो कि मालिक मुझे देख रहा है, ये मर्तबा एहसान है। जितने अज़कार हैं, जितने वज़ाइफ हैं, उनका नतीजा यह है कि बंदे के अंदर मर्तबा एहसान और हुजूरी की कैफियत उसके अंदर पैदा हो जाए, और हुजूरी की कैफियत उसके अंदर पैदा हो जाए। ये याद कर्द से आता है। ये कहां से आता है? और ये कहां से आता है? याद कर्द से ही आता है कि बंदा वजीफा जो है वो करे और इस तसलसल के साथ करे कि उसमें कोई भी जो है वो बंदे का कोई भी दिन गफलत में ना गुजरे। ये बात आप लोग ध्यान में रखें, जो वजीफा मिले जितना मिले उसको पूरी तवज्जो के साथ करे। अगर कभी दिल नहीं भी बंदे का मानता ना, ऐसा हो जाता है बंदे का, क्या आज तबीयत नहीं ठीक, आज सर में दर्द है, आज जॉब पे मैं बड़ी देर गया हूं, गई वगैरह वगैरह, एंड समान। जिस दिन तबीयत ना भी माने उस दिन भी उस वजीफे को पूरा करे। ये मैंने अर्ज किया, शुरू में थोड़ी बंदे को स्ट्रगल करना पड़ती है, आहिस्ता आहिस्ता जुबान अल्लाह के नाम अपने जिक्र के लिए आसान फरमा देता है, लेकिन याद कर दिया है कि बंदा इस तरीके के साथ उस जिक्र को करे जिसको शेख तरीके से मिला है कि उसको जिक्र की बरकत से मर्तबा हुजूरी नसीब हो जाए, अपने आप को हर वक्त अपने मालिक की बारगाह में हाजिर समझने लग जाए। और ये उसका क्लाइमेक्स है, अल्लाह के फजल और करम के साथ उसको अता फरमा देता है। छठी चीज है इसमें बाजगश्त। छठी चीज क्या है? सारे बोलिए क्या है? बाजगश्त। बाजगश्त का मफहूम है जब आप किसी पहाड़ी इलाके में खड़े होते हैं ना, पहाड़ी इलाके में, और किसी ऐसी जगह पे जहां पे आवाज रिपीट होके आती है, जहां पे आवाज कैसे आती है, बोलिए, रिपीट होके, वो जो आवाज रिपीट होके आती है उसको कहते हैं ये बाजगश्त है। उसे क्या कहते हैं? ये बाजगश्त है। याद कर्द का अगला नतीजा
याद करने का बोलिए ना अगला नतीजा बास गश्त है, वो क्या है बोलिए बास गश्त। बास गश्त का मफहूम यह कि जब बंदा तसलसल के साथ कोई जिक्र करने लग जाता जो उसको अपने शेख के तरीके से वो जिक्र जो है वो हासिल होता है, जितना तसलसल के साथ और मुसलसल वो जिक्र करता है जो भी वजीफा उसको दिया जाता है उसको पाबंदी के साथ करता है, पाबंदी के साथ करना उसका काम, फिर ऐसे मरतबे तक वो बंदा पहुंचता है कि उसके नफ्स के अंदर उसकी बाज गश्त होने लग जाती है। इसका दूसरा एंगल और दूसरा पहलू ये है कि उसका कल्ब बेदार हो जाता है, जो मैं पहले कर रहा था वो बाज का यानी जुबान से वो नहीं भी पढ़ता मगर दिल उसका वो वजीफा कर रहा होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे भी इतने सारे हुए किसी का कि कोई नहीं हुआ, मैं ऐसे बयान करता जा रहा हूं, ये बाज गश्त है कि बंदा जुबान से नहीं करता मगर करने में इतना तसलसल उसके अंदर आ जाता है, तबीयत के अंदर इतना तसलसल और रगबत आ जाती है कि वो मुसलसल करने की वजह से बाज औकात वो जुबान से नहीं भी करता तो उसका नफ्स और उसका कल्ब जो है उस वजीफे को रिपीटेडली साथ कर भी रहा होता है, वो उसके मन में उसकी बाज गश्त जो है वो सुनाई देती है, वो उसको दिखाई देती है, वो उसको इल्म होता है कि जुबान तो इस वक्त जिक्र में मशगूल ना थी मगर कल्ब के अंदर उसकी बाज गश्त उसका रिपीट होना मौजूद था, उसका रिपीट होना उसमें मौजूद था। जैसे हम जब कलमा शरीफ का जिक्र करते तो बात कर लेंगे, अर्ज कर देता हूं कि जब कलमा शरीफ पढ़े इसका बाज गश्त का अगला मफहूम समझे, मसलन जब आप पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह तो कल्ब में ये ख्याल करें कि इल्लल्लाह का मफहूम है ला माबूद इल्लल्लाह, फिर कलमा शरीफ पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह फिर मफहूम दिल में मुराद ने इसका मफहूम है ला मकसूद इल्लल्लाह फिर ला महबूब इल्लल्लाह, ये जो सारे दर्जे हैं यानी जुबान से बंदा जिक्र और कर रहा है तवज्जो जो है वो किसी और तरफ जो है वो मबजूल है, ये है जिक्र का रिपीट होना, इसको बाज गश्त कहते हैं, इसे सबब की इस्तिलाह में क्या कहते हैं बाज गश्त, कि कल्ब जो है वो उसके साथ जो है उस जिक्र की किसी ना किसी लज्जत को साथ रिपीट कर रहा होता है और कल्ब उसको महसूस करता है और अल्लाह की फजल फरमाते हैं और मजीद रूहानियत की मंजिल को आसान फरमाते हैं। सातवीं चीज है इसमें निगहदाश्त, सिलसिला नक्शबंदिया की सातवीं मेन चीज क्या है बोलिए क्या है निगहदाश्त। निगहदाश्त ये है कि बंदा जो है वो अपने कल्ब की दिल की अपने मन की हिफाजत करे और इसमें जो वसवसे पैदा होते हैं, क्या पैदा होते हैं वसवसे, जो खतरात पैदा होते हैं इस कल्ब के अंदर जो वसावस आते हैं उन वसावस की उसे खूब पहचान और मार्फत नसीब हो जाए, अपने कल्ब की अपनी अंदरूनी हालत की, चूंकि मैंने आपको किया ना शिक्षा नक्शबंदियों में यहाँ तो है ही को नहीं ना, ये जो आजकल हाहु शुरू हो गई है ना सलासल के नाम के ऊपर, यानी जिक्र थोड़ा सा करना तो हाहु करते मैं फिर कोई टकरे उधर उधर मार रहे कोई टकरे उधर मार रहे जी उधर जिक्र बाद में शुरू है मतलब फड़क के उठे पे है दूजा उठे पे है, ये हाहु जो है ये हमारे सिलसिला नक्शबंदियों में कोई नहीं, जेहन में रख लीजिए कि दस बंदे या सौ बंदा बैठे इत्मीनान के साथ जिक्र की लज्जत के साथ जो है वो जिक्र कर रहा और 101वां बंदा जो वो कभी फड़ के छत पर लग रहा कभी नीचे आगे गिर रहा, ऐसे नहीं जिक्र करते और ना ही जिक्र के अंदर कोई ऐसी गुंजाइश जो है वो पाई जाती है, कभी कभी बजट की कैफियत आ रही होती है और बजट की कैफियत जो है ये बहुत कम बंदे पे ऐसी आती है जब अपने होश से बेगाना हो जाए, मसनूई बजट कोई बंदा अपने ऊपर तारी ना करे, ये मेरी बात बतौर नसीहत याद रखिए जितने भी मोहब्बत करने वाले सालकीन हैं तालबीन हैं मुरीदीन हैं, जिसने अपने ऊपर मसनूई वजह की कैफियत आरी की उस पे सिलसिला नक्शबंदिया का कोई भी वली राजी नहीं है, ये वजह में बिठा रही मसनूई कैफियत का तारी करना मसनूई वजह का तारी करना, इससे तो आप जिक्र की सारी नूरानियत से महरूम होकर रह जाएंगे, आपको मिलेगा क्या वहां से,
सिर्फ ये कि दो बंदे उठ के कहेंगे एने ते बड़ा सिर मारिया सी ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह सिर्फ इसलिए कि दो बंदे उठ के मुझे सौ बंदा बैठा हुआ है और दो बंदे उठ के एक बाजू पकड़ हुई उसकी टांग पकड़ उसका सर पकड़ कोई खुदा का खौफ कर जिक्र की लज्जत लेनी है तो ये हा हू से बच के आप जिक्र करते जाइए देखिए आपको कैसे अनवारों तजलियात अदा किए जाते हैं। वजन बहुत कम बंदे की जिंदगी में होता है ऐसा वजन जो उसको होश आवाज उसके गुम कर दे। ये जो कुछ दामे दामे आप देखते हैं सोशल मीडिया पर आगे भी ये वजन वजन कोई नहीं है मेरी तरफ से लिखवा लीजिए आप ये बात ये हा हू है ये तमाशा है बस इसके अलावा इसकी कोई हैसियत नहीं है। निगहदाश्त ये है कि बंदा अपने मन के जो ख्यालात हैं उन वसवसों की तरफ उसने ध्यान रखना है कि उसके कल्ब में जो ख्यालात देखिए ख्यालात दो अकसाम के हैं और यह बड़ी आला मार्फत की बात है अगर किसी को नसीब हो जाए बंदे के अपने अंदर जो ख्याल आए बंदा उसको जजमेंट पर इतना कादिर हो जाए इतना उसको पहचान सके उसको इतना अपने नफ्स के ऊपर कंट्रोल हो जाए कि उसको ये इदराक हो जाए कि ये ख्याल है तो मेरे अंदर पर ये ख्याल मेरा नहीं ये ख्याल तो शैतान की तरफ से है। इतनी मार्फत अपने नफ्स की वो पा जाए अल्लाह करीमादौला शरीफ ने इरशाद फरमाया कुरान मजीद में एक मुकाम पर फरमाया कि शैतान और उसका कबीला तुम्हें वहां से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देख सकते। और कुरान मजीद की सबसे आखिरी सूरत में क्या फरमाया अल्लज़ी युवस्विसु बिल अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास फरमाया वो इंसान के सीनों में वसवसा पैदा करता है। शैतान क्या करते हैं इंसान के सीनों में वसवसे पैदा करते हैं। अच्छा वो जो वसवसा है वो बज़ाहर आपको अपना ही ख्याल लगता है इफ यू कैन डिफाइन दैट और यू आर ए रियल पर्सन अगर आपने उसको पहचान लिया उसकी मार्फत मिल गया आपने उसको रिकग्नाइज कर लिया कि ये ख्याल जो मेरे दिन में आया था ये तो मेरा ख्याल नहीं है ये तो शैतान का वसवसा है। जिसने ये मार्फत अपने दिल के अंदर पैदा कर ली उसको तसव्वुफ और सिलसिला नक्शबंदिया की इस्तिलाह में मुकाम निगहदाश्त हासिल हो गया उसने अपने नफ्स की खुद निगहदाश्त कर ली और बाखुदा जिसको अल्लाह ने यह मार्फत दी अल्लाह ने उसके ऊपर बड़ा ही करम फरमा दिया अल्लाह ने उसके ऊपर बड़ा ही इनाम फरमा दिया। जिसको अपने बसावस और अंदर के खतरात से यह आगाही हो जाए नहीं ये ख्याल है तो मेरे अंदर पर ख्याल तो मेरा नहीं ये तो शैतान का ख्याल है ये तो वसवसा मेरे अंदर शैतान ने पैदा किया है जो इतना जो है ये वो कहते हैं ना वो छाननी लगा लेना छाननी तो समझ दिया कभी चाय का पुणी जगह नहीं जगह देखते उसको छाननी बोलते नहीं उसको उसको क्या बोलते हैं पौनी बोलते हैं वैसे छाननी और पौनी एक ही किस्म होते हैं। आप यूं समझ लीजिए कि ये जो दिमाग इंसान का ये कल्ब है इसके ऊपर ख्यालात बारिश की तरह गिरते हैं ऊपर से। अब मैं मिसाल देने के लिए कहता कि आप सारी बात करें आप समझिए ऊपर से ख्यालात की बारिश हो रही है। बारिश दो किस्म की है एक साफ सुथरी पाकिजा है और एक गंदी और खराब है। वो ख्यालात आ सारे नीचे इंसान की तरफ ही रहे वो जो पाकिजा और नूरानी और रूहानी ख्यालात हैं वो उसके कल्ब में आ रहे मलाइका की तरफ से फिर दूसरी तरफ गंदे शैतानी बुरे वसवसे हैं उसको आ रही शैतानों की तरफ से। कायनात मलाइका और शैतानों से भरी हुई है वो भी अपना जोर इंसान पे लगा रहा है वो भी लगा रहा है आगे एक छाननी लगी हुई है वो छाननी जो है ये सिलसिला आ गया नक्शबंदी है वो तरीकत का एक जो है वो आगे आगे एक रुकावट है उस रुकावट के नीचे ख्याल के अंदर नफूस करने अंदर की तरफ आना है। अब वो जो उसकी तरफ अब जो बसावसा कुछ छाननी पे रुक गए ना अब वहां पे पहचान पैदा होनी है कि ये जो मेरे अंदर वसवसा और ख्याल आ रहा है ये मेरा है या ये शैतानी है। क्योंकि शैतान वसवसा तो पैदा करता है इतना उसको अल्लाह ने इख्तियार दे रखा है और वसवसे से ज्यादा इख्तियार भी उसके पास कोई नहीं ये वजह मेरा होगी वसवसे से ज्यादा इख्तियार उसके पास कोई नहीं है। वसवसा वो पैदा कर सकता है ये जो वसवसा पैदा करे और इंसान को ये मालूम मिल जाए कि ये ख्याल मेरे अंदर है मगर ये ख्याल शैतानी है मालूम उसकी कैसे है उसकी मालूम ऐसे है कि बंदा जो भी काम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी का करने लगे
काम करने से हजारों सेकंड पहले उसके दिल में इरादा पैदा होता है, इरादे से पहले उसके अंदर वसवसा आता है। वो वसवसा जब पहली दफा ही आए उसको पता चल जाना चाहिए कि जो मेरे दिल में जो हराम काम का शौक पैदा हो रहा है, जो मैं अल्लाह की नाफरमानी खुदा ना खास्ता करना चाहता हूँ, जो मैं गीबत झूठ गिना चोरी शराबी बदकारी करने का इरादा रखता हूँ, यह इरादा तो मैं कर रहा हूँ मगर ये वसवसा शैतान का, ये मेरा ख्याल नहीं। क्योंकि बंदा असल में मालक को फॉलो करना चाहता है, बंदे की असल और ओरिजिन ये है, बंदे का मन और रूह हमेशा नेकी करना चाहती है। क्योंकि अल्लाह ने इंसान को बनाया ऐसा, इसमें दोनों किस्म के ख्याल आते हैं, इसलिए निगेदाश्त यह है रूहानी तौर पर कि बंदे को अपने वसावस पर जो है वो इत्तला हो जाए कि ये वसवसा शैतानी है जो मेरे अंदर पैदा हुआ है, इसको निगेदाश्त कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? निगेदाश्त। क्या कहते हैं? निगेदाश्त कहते हैं। और वो भी वसवसा शैतानी से काम नहीं है कि जब बंदा बज़ाहिर जिक्र अज़कार में मसरूफ होता है, बज़ाहिर बंदा जिक्र अज़कार में जिक्र। मैं अगले दिन अपने साथी को बता रहा था, अहबाब जो यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए मर्द, मैं अगले दिन इनको बता रहा था कि जब आप लोग मुझे ये आगे पैगाम देते, मैंने इतने हज़ार मरतबा दुरूद पाक पढ़ा है, इतने लाख मरतबा दुरूद पाक पढ़ा है, इतनी दफ़ा ये जिक्र की, इतनी दफ़ा को कुरान पाक पढ़ा, आपने भी नोट किया होगा, मैंने कभी अनौसरी उस बंदे का नाम नहीं लिया। जिंदगी गुजर गई शायद 100 मरतबा अगर मुझे किसी ने कहा हो तो मुझे ये कभी ये ख्याल आया यार इस बंदे का दिल ना टूट जाए तो मैं कोई एक दफ़ा नाम लिया होगा। आपने कभी सुना मुझे? बोलिए, आप गौर करते थोड़े, आपको टाइम गुजार लिया। मैं जिंदगी में कभी किसी का नाम नहीं लिया कि भाई इसने इतने लाख मरतबा कलमा पढ़ा, इतने हज़ार मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, इतनी दफ़ा कुर्सी पढ़ी, सूरज आज़म क्यों नहीं लिया। उसकी एक वजह, उसकी वजह यह है कि आपके कल्ब की निगहदाश्त करना भी किसी गुनाहगार का फरीज़ा है। जब बंदा वज़ाइफ कर लेता है उस वक्त ये शैतानी वसवसा है बंदे के अंदर, के उस वक्त जो बंदे के अंदर ये जज्बा पैदा होता है अब लोग मेरी तारीफ करें, ये वसवसा शैतानी है। ये वसवसा क्या है? ये नेकी नहीं है, ये वसवसा शैतानी है। कि चूंकि जब बंदे एक चंद हजार या चंद लाख मरतबा पढ़ लेते हैं फिर जो उसके अंदर ये मैं जाके अर्ज करूंगा, फिर जब ये कहेंगे ना कि फलां ने इतने हजार दफा ये किया, फलां ने इतने करोड़ दफा ये किया, फलां ने इतने लाख दफा ये किया, उससे रोकेंगे, वाह जी बस फलां बहन तो मुझे वो बड़े वज़ाइफ करती है, फलां भाई जो वो तो बड़े आला जो है वो वजीफे करते हैं। इस सोच का पैदा हो जाना यही वसवसा शैतानी है कि जब बंदा नेकी पर अपनी तारीफ सुनना चाहे, नेकी पर अपनी तारीफ सुनना चाहिए, वसवसा शैतानी है। सो वसावस को दूर करने वाला भी तो कोई कुलिया पास होना चाहिए ना, तो कुलिया यह है कि नफ्स को तारीफ में मुबतला ना किया जाए, नफ्स को तारीफ में मुबतला ना ही, और उसका तरीका ये उस बंदे का नाम ना लिया जाए ताकि उसका जिक्र तोड़ पहुंच तो सके, रस्ते में रुक ना जाए किसी वसवसे की वजह से। ये निगहदाश्त है अपने मन की, ये अपने मन की ये निगहदाश्त होगी। और आखिरी है इसका यादाश्त, आखिर इसके सबब की तालीम क्या है? बोलिए क्या है तालीम? यादाश्त। और यादाश्त का मुख्तसर मफहूम यह है, यादाश्त इसे कहते हैं कि बगैर पढ़े हुए ये याद कर की अगली पोजीशन और अगली हालत है, अगला स्टेज है कि जिक्र को बगैर जुबान से किए हुए कल्ब उस जिक्र को करने लग जाता है, कल्ब जो वो जिक्र को करने लग गया। आपने दुरूद पाक नहीं भी पढ़ा सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी मुहम्मद वसल्लम, सारा दिन नहीं भी जुबान से पढ़ सके मगर पढ़ पढ़ के बंदा उस मंजिल पे जा पहुंचता है कि जब बंदा किसी और काम में भी मसरूफ हो तो कल्ब जो है उस तरफ मुतवज्जे रहता है, उस बारगाह की तरफ। ये यादाश्त उसको हासिल हो जाती है मगर ये जिक्र कर करके हासिल होती है, छुट्टियां कर करके नहीं हासिल होती, मुसलसल कई साल जिक्र करने से ये उसको मंजिल नसीब होती है कि फिर वो उसके मन के अंदर वो बतौर यादाश्त या वो चीज जो है वो मौजूद हो जाती है, वो जमा हो जाती है और उसकी जुबान और कल्ब जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र में शामिल और मसरूफ हो जाता है। ये आठ बुनियादी तालीमात है सिलसिले आलिया नक्शबंदिया की, जो हजरत ख्वाजा
मोहम्मद अब्दुल खालिक गजदवानी रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्होंने बयान की, जो सिलसिले आलिया के अजीम अफराद में शर में गुनाहगार ने अपनी हैसियत के मुताबिक उनकी फरकलारिंग की, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और अल्लाह करीम हमें राह तरीकत का मुसाफिर बनाए और इस राह से अपना कुर्ब जो है वो हमें अदा फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।